नया वर्ष 2025 का आगमन हो चुका है और पखवाड़े भर उसके आगमन का स्वागत चलता रहेगा। इसी क्रम में मैं अपनी पहली कविता प्रस्तुत करता हूँ। आया नया वर्ष कुछ गाएं, आया नया वर्ष कुछ गाएं, आओ थोड़ा मौज मनाएं, दुख की गठरी ढीली कर लें, दुख की गठरी ढीली कर लें, आंखें कुछ सपनीली कर लें, हुल से ही हरियाली भर लें, आओ सुख से नैन लड़ाएं। थोड़ी उपली का जुगाड़ कर, सूखी लकड़ी पात जुटाकर, सरपत लाकर उसे जलाकर, ठंडी में कौड़ा सुलगाएं। आलू धो करके उबाल कर, तलकर मीठी मटर मिलाकर, गन्ना रस ले दही मिलाकर, खाएं पिएं और खिलाएं। मित्रों की मंडली जुटाकर, चार पंक्तियां उन्हें सुनाकर, सारे गम दुख दूर भगाकर, झूम झूम ताली बजवाएं। जो अविचल हो उन्हें गांठ कर, जो विचलित हो उन्हें साध कर, मरहम सा एक लेप लगाकर, समरसता सह बोध कराएं। मन की कविता सुना सुनाकर, सुख की सरिता बहा बहाकर, रोता हृदय प्रफुल्ल बनाकर, सारी जगती को हर्षाएं। दुख का हर अलाव ठंडा कर, सुख के सात्विक सेज सजाकर, मोद भरे पोखर नहलाकर, ठिठुरे जो उनको गरमाएं। बाहर कांप रहा है कोई, अंदर हिला हुआ हर कोई, बाहर ठंडे ठिठुरे हैं जो, आओ कंबल उन्हें उड़ाएं। हर हाथों को काम दिलाकर, जो भूखे हों उन्हें खिलाकर, दिल से दिल के तार मिलाकर, भ्रमरों जैसा कुछ गा गा कर, आओ साथ साथ खिल जाएं, आओ थोड़ा मौज मनाएं। जो होता है हो जाने दो, कुछ खोने दो कुछ पाने दो, बीता वर्ष मिला जो सुख दुख, बहुत शीघ्र भूल जाने दो। खोना पाना ही जीवन है, फिर कुछ खोएं फिर कुछ पाएं। दूर विगत वर्ष की भ्रांति है, नए वर्ष की पर्व क्रांति है, अति सन्निकट मकर संक्रांति है, आओ मिल यह पर्व मनाएं। आया नया वर्ष कुछ गाएं, आओ थोड़ा मौज मनाएं, आओ थोड़ा मौज मनाएं। प्रस्तुत है दूसरी रचना जो सन्निकट मकर संक्रांति का पर्व है उस पर आधारित है। पौष मास में मकर राशि पर सूर्य देव जब आते, वह दिन पर्व विशेष सभी मिल मकर संक्रांति मनाते। देव अवतरित होते हैं इस दिन धरती पर आते, आत्मा मोक्ष प्राप्त करती, प्राणी प्रकाश हैं पाते। होते सूर्य उत्तरायण, होती पूजा जल अर्पण, भीष्म पितामह त्यजे देह, इस दिन ही उनका तर्पण। श्वेत रक्त वर्णी पुष्पों से सूर्य देव की पूजा, होती है विशेष इस दिन, है देव न कोई दूजा। गंगा जी भी भागीरथ के पीछे पीछे चलकर, कपिल मुनि आश्रम से होकर पहुंची मिलने सागर। इसीलिए गंगा स्नान का इस दिन महत्व है ज्यादा, तीर्थ क्षेत्र में दान पुण्य से दूर हटे हर बाधा। तिल गुड़ अन्न आदि से निर्मित भोज पदार्थ ग्रहण कर, खिचड़ी भी स्वादिष्ट बहुत पकती है इस दिन घर घर। यही उत्तरायण उत्तरायणी लोहड़ी और है पोंगल, है पतंग का पर्व यही, बच्चे जिसके हित पागल। रातें छोटी दिखती, दिन कुछ कुछ है बढ़ता दिखता, कुछ चेतनता बढ़ती जैसे जैसे गर्मी बढ़ता। सूर्य देव उत्तरायण होते, होती देव दिलों की गणना, बहुत बहुत शुभ पर्व हमेशा, इंतजार जल्दी हो आना। एक गीत है जिसे मैं प्रस्तुत कर रहा हूं। मन में दुख का ढेर न रखना, मन में दुख का ढेर न रखना, जीवन अतिशय ही छोटा है, माया में खोए धोखा है। कोई ऐसा फेर न रखना, मन में दुख का ढेर न रखना। जीवन सीधा रिज रेखा हो, जो भी हो सबने देखा हो, कुछ भी छिपा नहीं हो अपना। मंजिल मंजिल क्यों दौड़े हम, बिन दौड़े पाए हैं क्या कम, जो भी मिल जाए पा रहना। सुख दुख दोनों भ्रम होता है, नाहक मन हंसता रोता है दोनों सिक्के के पहलू, कभी एक से टेर न रखना। सब मन से अच्छे होते हैं, ही से सब सच्चे होते हैं, माया में भूले हैं लेकिन प्रभु के सब बच्चे होते हैं।
कभी किसी से बैर न रखना, कांटों सा झरबेर न रखना, मन में दुख का ढेर न रखना। इसी क्रम में प्रस्तुत है एक और गीत। जीवन में सब कुछ होता है, जीवन में सब कुछ होता है, सुख होता है दुख होता है, लेकिन सब झूठा होता है। जो कुछ भी अपना होता है, सब कुछ भी सपना होता है। जो भी माया में है खोए, जब भी जागे हैं रोए। बोलो सपनों में क्यों खोना, जागृत होने पर क्यों रोना। सब कुछ खेल प्रकृति का होता, फंस नाहक मन हंसता रोता। जाने सच निजात अब पाएं, बस अब प्रभु महिमा ही गाएं, बस अब प्रभु महिमा ही गाएं, बस अब प्रभु महिमा ही गाएं। एक रचना और छोटी सी है। कभी तनिक क्या गौर किया है, कभी तनिक क्या गौर किया है, कवि कविताएं क्यों रचता है। कभी तनिक क्या गौर किया है, कवि कविताएं क्यों रचता है। मन की पीड़ा गहन तरल हो कर आंसू बन बह ना पाए। मन की पीड़ा गहन तरल हो कर आंसू बन बह ना पाए। तपते पथ पैरों के कांटे टूटे अंदर निकल न पाए। दर्द बढ़े मन के छालों का, अंदर वे भी फूट न पाए। उनका ही उपचार सहज है, कांटे निकले छाले फूटे। आंसू समझो यूं बहता है, कवि कविताएं यूं रचता है। बिन मर्जी कब तक घर रहना, बिन मर्जी कब तक घर रहना। पड़ जाएगा तुरंत निकलना, होगा तब दारुण दुख सहना। स्वयं सुलभ इलाज बनता है, कवि कविताएं यूं रचता है, कवि कविताएं यूं रचता है। प्रेम और वैराग्य पर जो है एक छोटी सी प्रस्तुति है। जिंदगी भर प्रेम का यह आंकलन है, जिंदगी भर प्रेम का यह आंकलन है। प्रेम ही वैराग्य में रूपांतरण है। जिंदगी भर प्रेम का यह आंकलन है, प्रेम ही वैराग्य में रूपांतरण है। और कोई कुछ कहे पर मैं समझता, प्रेम प्रभु के मार्ग का ही अनुसरण है। प्रेम ही प्रारंभ प्राणों के सफर का, अंत इसका नहीं केवल अंतरण है। ध्यान देता स्वतः ही है साथ इसका, बिंदु का यह सिंधु से ही चिर मिलन है। प्रेम पावन नदी है जो बहे कलकल, प्रेम पावन नदी है जो बहे कलकल। है समेटे चल रही संपूर्ण जीवन, मार्ग के अवरोध उसका क्या बिगाड़े। सिंधु तक वह सतत पावन संचरण है। प्रेम से वैराग्य तक का जो सफर है, सृष्टि के इतिहास में अब तक अमर है। सच कहूं जो समझ पाया मैं अभी तक, सृष्टि ही यह प्रेम का रूपांतरण है। एक प्रस्तुति और है। संत पल पल प्रेम की फसलें उगाता। संत पर है, संत क्या होते हैं। संत पल पल प्रेम की फसलें उगाता, गहन तम में आस के दीपक जलाता। वह घृणा से विद्ध आहत हृदय में भी, युक्ति पूर्वक प्रेम रह रह है जगाता। गिद्ध को भी प्रेम में वह बांध देता, सृष्टि की हर चाल को है भांप लेता। चल रहा जग में निरंतर समय सा ही, सच कहूं है समय को भी साध लेता। संत का जीवन निराला किंतु केवल, संत ही है संत को पहचान पाता। संत का जीवन निराला किंतु केवल, संत ही है संत को पहचान पाता। वह कृपा करता बिना ही शर्त, लेकिन पात्रता जिसमें वही यह जान पाता। प्रेम जग में संतता का अनुकरण है, प्रेम जग में परम पावन आचरण है। प्रेम ही संपूर्ण जीवन सार, सच ही प्रेम प्रभु के मार्ग का ही व्याकरण है। एक छोटी सी रचना है, गीत है। गांव गांव नीरवता छाई, गांव गांव नीरवता छाई। शहर शहर घुटता है दम, मन का पंछी उड़ना चाहे, प्राण हुआ घायल बेदम। धरती से सूरज तक दूरी, नाप रहा है जग फिर भी, अंतर मन की चाह न सुनता। जो प्रिय प्रियतर है प्रियतम, जो प्रिय प्रियतर है प्रियतम। एक गीत है। कैसे कौन किसे समझाए, कैसे कौन किसे समझाए। हर प्राणी के अपने किस्से, सबके अपने अपने हिस्से। सबने अपनी धरती ले ली, सबने अपने गगन बनाए। कैसे कौन किसे समझाए। अपना मन दुबका सा कोना, अपना मन दुबका सा कोना।
होना भी जैसे ना होना, जो होता है वही नियति है, लिया मान फिर क्यों पछताए। पर्वत सागर बांट लिया है, गर्मी और बरसात लिया है, मैदानों के चहल पहल पर ठंडी में भी घात लगाए। कुछ ने केवल गांव लिखाए, कुछ ने पूरे शहर बसाए, कुछ तो अंतरिक्ष में भी बढ़ अपने अपने ठांव बनाए। जाति धर्म का बंटवारा है, रंग ढंग सबका न्यारा है, कोई कुछ सुनना ना चाहे, केवल अपनी बात सुनाए। मन दुविधा में रहा निरंतर, कैसे दूर हो सके अंतर, जादू टोना जादू मंतर, रह रह अक्सर सब आजमाए। बीता जीवन रीत चला है, दिया दर्द मन मीत भला है, मन में प्रभु की प्रीति ढला है, छोड़ वियस अब कहीं न जाए, कैसे कौन किसे समझाए, कैसे कौन किसे समझाए। एक मैंने सनातन पर जो है एक कविता लिखा है, बहुत छोटी रचना है, उसे मैं प्रस्तुत करना चाह रहा हूँ। प्रस्तुत है। गाय और गीता से जीवन पल पल ही उज्जवल है, गाय और गीता से जीवन पल पल ही उज्जवल है, धर्म सनातन पावन जैसे गोमुख गंगा जल है। भयवश भटक गए अतीत में मृग तृष्णा के वन में, वापस लाओ उन्हें ढूंढ वो अपना ही संबल है। एक एक सब लय हो जाएं, धर्म सनातन आलय, ऊंचा सदा उठाए है ध्वज पर्वत राज हिमालय। चरणों को धोता है सागर, ऐसी इसकी महिमा, आओ आओ लय हो जाओ सुंदर निलय शिवालय। पवन सरीखा पावन लहरों जैसा लय में बहना, ऐसा धर्म सनातन इसकी महिमा का क्या कहना। उद्भव से ले प्रलय काल तक सब कुछ सहज समेटे, बाहें फैलाए है आओ सब मिल संग संग रहना, सब मिल संग संग रहना।